मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा से दिल दहला देने वाली खबर सामने आई है। यहाँ बीते दिनों 9 बच्चों की मौत हुई है और वजह बताई जा रही है खांसी की दवाई यानी कफ सिरप। डॉक्टरों के मुताबिक बच्चों में अचानक किडनी फेलियर जैसे लक्षण दिखाई दिए। शुरुआती जांच में पाया गया कि 2 सिरप कोल्ड्रिफ और नेक्स्ट्रोडियस का इस्तेमाल हुआ था, जिन्हें अब बिक्री से रोक दिया गया है। राज्य और केंद्र सरकार ने तुरंत कार्रवाई की है। दवा के नमूने जांच के लिए भेजे गए हैं और एक फार्मा कंपनी पर भी सख्ती की जा रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने सभी राज्यों को चेतावनी जारी कर दी है कि बच्चों को बिना सलाह खांसी की दवा न दी जाए। फिलहाल पूरे मामले की गहन जांच जारी है, लेकिन इस घटना ने देश भर में चिंता बढ़ा दी है।